औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये जो गाड़ी है फोर्ड है, ठीक है। और कस्टमर की कंप्लेन ये है कि गाड़ी मिसिंग आ रही है और चेक इंजन की लाइट भी आ रही है। इंजन मैनिफोल्ड फंक्शन का भी यानी कि इधर बता रहा है, वार्निंग लाइट का भी बता रहा है, इधर भी चेक इंजन की लाइट आ रही है, ठीक है। तो हम भी इसको अभी स्कैनर लगा के तो चेक करते हैं क्या फ़ॉल्ट आ रहा है। और जो दोस्त मेरे इस चैनल में नए हैं, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो आपको मिल सके। आपने ये मेरा व्लॉग पूरा देखना है, क्योंकि आपको इसमें इंशाल्लाह काफ़ी सारी मालूमात मिलेगी। यानी कुछ कस्टमर होते हैं कि बता देते हैं कि काम आपने ही करना है, सामान हम लेके आएंगे, आपने फ़िट करना है उसी टाइम ही सारा कुछ। कुछ कस्टमर होते हैं कि सिर्फ बोलते हैं कि आप कंप्यूटर लगा दें, ठीक है, कंप्यूटर का आप पैसा ले लें, तो यानी कि एफ फोर्ड कंप्यूटर का पैसा ले ले तो हम ना, यानी कि कोई मैकेनिकल काम होता है, यानी कि किसी के पास जाके गराज वगैरह का भी काम होता है, गराज में जाके करना पड़ता है, यानी कि ये तरीक़ाकार होता है। बाकी काम में ना, अगर आप मेहनत लगा के काम करते हो ना, इस काम में वैसे पैसा है, यानी कि इंसान अपना घर का निज़ाम अच्छे तरीके से वैसे चला सकता है। आप मेहनत करें, बस मेहनत, अल्लाह ताला की ज़ात किसी की मेहनत रायगा नहीं जान देती, क्योंकि इंसानों को मेहनत ही होना चाहिए। अभी हम इसका चेक करेंगे। ACM पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल PCM, हम इसका PCM बस चेक करना है। और किसी भी दोस्त को ना, यानी कि गाड़ी के मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मेरे ना कमेंट्स में यानी कि ना मेरे को मैसेज कर दे, मैं उसको अपना व्हाट्सअप का नंबर यानी कि सेंड कर दूँगा, तो आप उससे यानी कि ना कोई भी फॉल्ट मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। इसका एग्जॉस्ट सेंसर का कोड भी दे रहा है, ये देखें, ये व्हीकल स्पीड सेंसर का कोड है, ये फ्यूल लेवल का कोड है, ठीक है। और ये बैटरी वोल्टेज का कोड दे रहा है, और ये थ्रॉटल पैडल पोजीशन सेंसर सर्किट यानी कि जो थ्रॉटल का पैडल है ना, उसका कोड दे रहा है। और ये गाड़ी जो मिसिंग गाड़ी है ना, उसका कोड दे रहा है ये वाला, मिस फायर डिटेक्टिव स्टेटेड टाइम पास, यानी कि सिलेंडर #2, यानी कि ये मिस फायर, यानी कि ये 2 नंबर सिलेंडर का कोड दे रहा है। मैं इसका प्लग खोल के चेक करता हूँ, या इंजेक्टर का प्रॉब्लम है, या प्लग का प्रॉब्लम है, या कोयल का प्रॉब्लम है। आप मेरी वीडियो वॉच करें, इंशाल्लाह मैं आपके सामने इसको फॉल्ट को ना क्लियर करता हूँ। इसकी ये ना एक ही कोयल लगी हुई है, ये वाली, और ये ना यानी कि फायरिंग आर्डर के ज़रिए यानी कि ना चारों प्लगों को वायर आ रही है, ठीक है। ये 1 नंबर है इसका, ये 2 नंबर है, ठीक है। इसका मैं प्लग खोलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। और वो इसका प्रॉब्लम वाला क्या है, प्लग ना गर्म बहुत है। अभी लगाते हैं इंशाल्लाह, नया प्लग लगाते हैं, तो इसका यानी कि ना वो तरतीब करते हैं वायर का ना, जब नया लगाते हैं इंशाल्लाह। आप व्लॉग इंशाल्लाह पूरा देखें, आपके सामने इंशाल्लाह काम करते हैं। ما في هرم موجود، هرم ما في موجود. اول هرم في اول. इसकी अभी ना मैं तरतीब करता हूँ, और प्लग इंशाल्लाह यानी कि ना ये प्लग नया लगा देना है आपने। AC डेल्को का प्लग है ये।
चेक ऑयल في ما في ऑयल ये वला खराब मकीन ما है, اعرف والله इधर से शॉर्ट हुआ है। इसको प्लग को लगा के بعد هذا خرب واحد वायर بيب का خرب तरतीब कर بيب देते हैं। هذا مشان مالكم مكيف من بس صلح بتاعنا اللي صلح بيب بيب صلح मालवेज पे मकैया كيف वेश मुश्किल हुआ मकैया माफी बराबर بيب كسر بيب प्लग फिट कर दिया है और वायर का तरतीब भी इंशाल्लाह कर दिया। अब गाड़ी को स्लो मार के स्टार्ट करते हैं और चेक इंजन को क्लियर करते हैं। चेक इंजन की लाइट अभी भी आ रही है। और ये एग्जॉस्ट का जो कोड दे रहा है ना, जहाँ यानी कि दूसरा दे रहा है थ्रॉटल पैडल का दे रहा है, थ्रॉटल पैडल पोजीशन सेंसर, इसके बारे में इंशाल्लाह ना कभी मैं वीलॉग बनाऊंगा, आपको उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। क्लियर DTC यस कंप्लीट पे चेक इंजन का लाइट चला गया है, ठीक है। ओके दोस्तों, दुआ में याद रखना। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे, अगर ना भी अच्छी लगे फिर भी आप इसको ना लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, मुझे को सपोर्ट करो, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।